I think we are good to go. So let's see now. So in the last class, what we had done was, क्या कर लिया था भाई अपने लास्ट क्लास में? सो राइट, सो व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट इन दिस क्लास राइट नाउ इज स्किप ग्राम मॉडल. एंड इन स्किप ग्राम मॉडल व्हाट वी आर बेसिक व्हाट वाज द सेंटेंस दैट वी वर टॉकिंग अबाउट. सो आई होप राइट सो इन स्किप ग्राम मॉडल वी वर टॉकिंग क्या था अपना सेंटेंस क्या था. And we had said that if our center word is fox, okay. So if our center word is fox, and if we assume window size k equal to 2, then these four are going to be our context words. Now, so we had also prepared the training data set. तो इस केस में क्या था वो? सो ऑलराइट, सो वी हैड प्रिपेयर्ड, सो फॉर आर ट्रेनिंग डेटा सेट फॉक्स कॉमा क्विक. What else? Fox, comma, brown. Fox, comma, jumps. And fox, comma, over. So this we said, these four things are going to come from when this particular fox is the center word. Okay. Now, the question here is what kind of neural network are we trying to train? So this is one of our examples. This is an example. Right? So this is an example for training. Now, if your So what is it that we are looking for? अपन जो भी कर रहे हैं, why are we doing that? We are looking for word embeddings. We are basically looking for representation of words. The diagram, the neural network that we had drawn. So now let us start something new in this class. In fact, yesterday after the class I had this question ki sir aap jo keh rahe ho ki it makes sense, it does not make sense to me, right? So then I thought yes, this makes sense that it does not make sense. I have been doing all these things for quite some time now, so I take it for granted. But yes, in the first instance it will not make sense, it will make sense only when you finish the whole thing. So now if we have, so our basically diagram is of this kind. We have one word fox. Now from this data set, how many words are there that are candidate for the con? All right, so now भाई व्हाट वर द फोर कॉन्टेक्स्ट वर्ड्स? सो वी हैड क्विक, फिर क्या था? ब्राउन, फॉक्स,
fox jumps over. So this is skip gram model. Okay, skip gram model mein you take one center word, you take a window size, and all those words that fall into that window size, they are all your context words. On the other hand side, you have something called CBOW. CBOW stands for continuous bag of words, jisme you have these neighboring words and you are looking for the center one. So this is a bag of words. Okay, we'll discuss this model in the end in very we'll not go into details of that because this is the one that is more famous. So now ab isme kya karne wale hain apan aage. Question here is, what are the architecture that we are trying to do? So when fox is the center word, what is one of the context words? Quick. And apan ne iske liye kal neural network bhi banaya tha. Okay, so what was the neural network? So assuming our vocabulary size is 10k, right, how many number of neurons in the input layer? 10k. How many in the output? And why is it so? Because my mod v, that is 10k, my vocabulary has 10k. Now this is a fully connected network, so everybody is connected to everybody. And so on. And similarly here, everybody is connected to everybody again. So what are the size of these weight matrices? This is our W1 in our, the way we had designed these things before. What is the size of W1? It is 300 cross 10k. And what is the size of W2? 10k cross 300. And why this 300? This is your choice, right? So it's a hyperparameter of the model, okay, how many numbers we are looking for here. Now question here is, let's say fox appears. So what is the one hot vector of fox jo apne kar liya tha? 4000 ya phir 4000 something tha, 4000. So let's say fox appears at 4000. So what is the thing that we are going to give input at number 4000? You will have 1 and rest everywhere else you will have 0. Okay, now for one pair, what is the output here you are looking for? So let's say quick appears at 6000. So this is number 6000. Okay, rest everywhere you have 0, and so on. And we were also talking about softmax now. What do we do?
All right, so बस एक दो दिन थोड़े से लगेंगे इसको सेट होने में. सो वी जनरेट आर वन हॉट इनपुट वेक्टर ऑफ द सेंटर वर्ड. अपन कर चुके हैं. सो आई एम रीडिंग, आई विल सेंड यू द नोट्स हियर एज वेल. बेसिकली फर्स्ट नोट्स ऑफ CS224N. सो वी जनरेट आर वन हॉट वेक्टर इनपुट ऑफ द सेंटर वर्ड. वी डिड दैट. वी गेट आर एम्बेडेड वर्ड वेक्टर फॉर द सेंटर वर्ड. ओके, सो we get our embedded word vector for the center word. Generate a score UVC. Let us keep it here. Dekho. What is happening here? When you will do this computation, yahan pe one hai, yahan pe one hai. When you give this input, so इसको इनिशियलाइज कर दोगे ना किसी न किसी पे. इस मैट्रिक्स को आपने इनिशियलाइज कर दिया रैंडमली. ओके, नाउ टेल मी व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ दिस मल्टीप्लिकेशन. व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ दिस मल्टीप्लिकेशन हियर डब्ल्यू वन विद दिस वेक्टर. आउटपुट इज ऑफ कोर्स अ 300 डायमेंशनल वेक्टर, बट क्या होगा उसमें? नहीं, थोड़ा सा देखो. बिकॉज ओके, व्हाट आई वांट यू टू सी हियर इज 999. कितने 9999 नंबर्स आर ऑल जीरो. देयर इज ओनली वन. ओके, दैट मींस ओनली दोज वेट्स, ओनली दोज वेट्स विच आर कनेक्टेड टू दिस वन. भाई जीरो विल गेट मल्टीप्लाइड विद every other number there, chahe wo zero ho nahi ho, this is going to get multiplied with zero. So is particular cheez ka contribution kitna hai? Zero. Ye in 300 numbers se multiply ho raha hai, but all 300 whatever they would be, so if they were zero or if they were not zero, we don't care, because aap zero se multiply karke usko zero kar de rahe ho. Similarly here, the only place jahan pe aap kuch significant kar rahe ho non zero, it is this place. So, यहां पे now I am going to use a different color. So, let's say ये जो चीज है this is these numbers are getting multiplied with one, right? So, यहां का output क्या हुआ अभी? These numbers. Okay? And ये जो नंबर्स हैं कितने नंबर्स हैं? 300. ये जो नंबर्स हैं दिस इज आर वर्ड वेक्टर फॉर फॉक्स. ओके, वर्ड टू वेक व्हाट दे डिड, सिंपल आर्किटेक्चर. यू हैव टू पेयर एग्जांपल इनपुट आउटपुट. So this is your word vector. Word vector for what? So अब मेरे को बताओ जो fox का word vector हुआ, what will be the size? So let me see the notation now. Center word के लिए we are using v. So V Fox, what is that? Three hundred dimensional vector. Abhi tak, this is fine with everyone? Okay. Come back to this. So ये जो red वाला है ये क्या है? जो red line, यहाँ पे सब पे numbers होंगे. What are these numbers? Authors are saying कि this vector in 300 numbers ko ek saath rakh do. So this vector is the word vector for fox. Now ek baat, haan bolo. So,
300 इंटू 4 तो होगा, बट कैसे? राइट, आप यू आर लुकिंग फॉर वर्ड वेक्टर ऑफ फॉक्स और यू आर लुकिंग फॉर वर्ड वेक्टर ऑफ फॉक्स विद क्विक, फॉक्स विद ब्राउन, फॉक्स विद जंप्स, फॉक्स विद ओवर। ये चार, ये जब आपका पहला एग्जाम्पल था फॉक्स कॉमा क्विक, राइट? सो अभी आप सिर्फ उस पेयर पे ट्रेन कर रहे हो, तो फॉक्स कॉमा क्विक, आप ये चाह रहे हो कि जब फॉक्स इनपुट था तो मेरा आउटपुट क्विक होना चाहिए। तो अभी आप इन बाकी तीन की बात नहीं कर रहे हो। नेक्स्ट ट्रेनिंग एग्जाम्पल में आएगा जिसमें इनपुट आपके फॉक्स होगा, आउटपुट आपके ब्राउन होगा, तो उस केस में अपन यहां कहीं पे उसको वन करेंगे एंड नॉट हियर। ओके, एंड इतने कैसे, कितने एग्जाम्पल्स हैं आपके पास? इस टॉय एग्जाम्पल के लिए चार, बट गिवन अ कॉर्पस ऑफ 1 बिलियन, 4 बिलियन, राइट? रफली, आई मीन ऑफकोर्स इट कैन बी लेस देन 4 बिलियन, बिकॉज लेट से आगे जाके कहीं पे फॉक्स कॉमा क्विक इज रिपीटेड। ओके, नाउ अंटिल नाउ एवरीबडी इज विद मी? देखो, वर्ड टू वेक इज अ वेरी नॉन इंट्यूटिव पेपर, बट इट्स अ वेरी सेमिनल पेपर इन द सेंस कि सारी बाउंड्रीज तोड़ के दे कुड रियली शो समथिंग वेरी गुड अबाउट वर्ड्स। ओके, सो अब कोई इसमें देख पा रहा है कि यहां पे इसमें और क्या क्या कर सकते हैं अपन? एक बात बताओ, चलो एक बात, इतना ही यहां पे चलते हैं। नाउ क्विक, आई चूज अनदर कलर, सो लेट्स से दिस वन। नाउ क्विक इज लेट्स से दिस वन, सो नहीं देखा, विच कलर भाई? येलो। आई थिंक दिस वन विल मेक मोर सेंस। नहीं, ये वाला? ऑल राइट, ओके। सो नाउ व्हाट इज दिस वेक्टर? ये भी 300 नंबर्स हैं। सो व्हाट इज दिस वेक्टर? वन हॉट वेक्टर की कहां बात हो रही है दोस्त? वन हॉट वेक्टर तो ये रहा, दिस इज अगेन, एटलीस्ट दिस लुक्स लाइक अ वर्ड वेक्टर बिकॉज इट्स अ डेंस वेक्टर एंड साइज इज 300। ओके, सो दिस इज अगेन अ वर्ड वेक्टर, राइट? बट दिस टाइम इट इज वर्ड वेक्टर फॉर क्विक, बट कभी कभी इधर क्विक भी आएगा। ओके, सो दिस इज एज आई सेड वी ऑफ फॉक्स, दिस इज यू ऑफ क्विक, सो दिस वॉज वेन, सो वी इज वेन फॉक्स इज अ सेंटर वर्ड, यू इज वेन क्विक इज अ कॉन्टेक्स्ट वर्ड। ओके, हाँ बताओ। सर ये
A1 जो है, हाँ जब हमने ये डाला, फिर ये 300 पैरामीटर्स के जो 300 क्रॉस एनके का अपना बन रहा है, वो इन सारे 10,000 के अगेंस्ट 300 पैरामीटर्स पे वो उसका वेक्टर बना रहा है, राइट और फिर इसके बाद 10K into 300, फिर ये जो आउटपुट निकला, ये सारे क्या होता है, 10,000 वर्ड्स को अरेंज करके उनके 300 पैरामीटर्स के ठीक है. में एक वेक्टर बना लिया, और फिर उसके बाद हमने फंक्शन लगा दिया, क्या कौन सा फंक्शन लगा रहे, सॉफ्ट मैक्स, फिर सॉफ्ट मैक्स लगा के हमने सारे वर्ड्स के लिए आउटपुट करा, यही है। अच्छा, ओके, सो यू हैव वी फॉक्स यू क्विक गोइंग बैक, टेल मी हाउ विल द मैथमेटिक्स फॉर सॉफ्टमैक्स लुक लाइक नाउ. मेरे को क्या निकालना है? ओके, सो लेट मी राइट इट हियर अगेन. यही साइज थी ना? हाँ, थोड़ा सा बड़ा. ओके, एनीवे, ऑलराइट. सो अभी क्वेश्चन क्या पूछा था मैंने? सॉफ्टमैक्स. हाँ, सो सॉफ्टमैक्स के लिए इक्वेशन बताओ मेरे को यहां पे. मेरे को इसकी अब जो डिस्ट्रीब्यूशन बना रहे हो वो बताओ कैसे होगा. वो तो प्रोबेबिलिटी तो आई गई, फिर अब क्या निकालोगे? नहीं, प्रोबेबिलिटी तो निकालने की बात कर रहा हूं. सो यहां पे आउटपुट क्या होगा, जीरो होगा कि नॉन जीरो होगा? व्हाई? यहां की वजह से सारा का सारा जीरो हुआ था, यहां पे जीरो होगा कि नहीं होगा आउटपुट? व्हाई नॉट? बिकॉज बीच में जो लेयर है दैट हैज ऑल, आई मीन दैट हैज पोटेंशियली नॉन जीरो नाउ, राइट? भाई इवन दो बाकी सब ने यहां पे जीरो कर दिया है, लेकिन दीज न्यूरॉन्स देयर आउटपुट इज नॉट नेसेसरली जीरो. सो दिस इज नॉट जीरो. नाउ दीज पैरामीटर्स हियर आर नॉन जीरो, इसका आउटपुट विल बी समथिंग नॉन जीरो. सो इसका आउटपुट अपन क्या मानते हैं? वट एवर. ओके, इसका जो आउटपुट है वो क्या है, मेरे को एग्जैक्टली एक बार बताओगे? मतलब उसको मैं मैथमेटिकली लिखूंगा कैसे? इसको हम मतलब थोड़ा सा पुराना साइड में जाते हैं, तो व्हाट वाज दिस? नहीं, आई वोंट लाइक टू राइट इट हियर, आई वुड रादर राइट इट हियर. सो ये क्या था आपने, जेड वन, एंड ये सेकेंड लेयर पे था, सो आई एम ड्रॉपिंग दिस फ्रॉम एवरीथिंग एल्स. ओके, फिर जेड टू ऑल द वे एंटिल, क्या लिखना था यार, जेड टेन के. ओके, सो व्हाट इज जेड वन, मेरे को बताओ मैथमेटिकली इन टर्म्स ऑफ इनपुट एंड एवरीथिंग एल्स इन बिटवीन, व्हाट इज जेड वन? जेड वन है, अभी तक अपन ने एक्सपोनेंट्स नहीं लिए हैं, सो वी आर नॉट येट यू नो टेकिंग सॉफ्टमैक्स राइट नाउ, वी आर जस्ट हियर. सो व्हाट इज जेड वन? जेड वन अभी ई की पावर नहीं है, नहीं उससे पहले बताओ,
सॉफ्टमैक्स लेने से पहले जो जेड वन आएंगे अपने पास वो क्या है? ओके ओके राइट. सो W1 ओके W1 X ओके X इन दिस केस वाज वन हॉट वेक्टर ऑफ. सो वन हॉट वेक्टर को अपन लिख देते हैं O. यार कुछ अच्छा नाम दो, दिस इज क्लोज टू जीरो. नहीं नहीं नहीं, सेंटर वो तो अपन सी तो उसके लिए रिजर्व रखते हैं. सो ओके सो वी अंडरस्टैंड वन हॉट वेक्टर, वन हॉट वेक्टर ऑफ फॉक्स दैट गिव्स मी. सो दिस इज 300 क्रॉस 10k, दिस इज 10k क्रॉस 1. सो आउटपुट इज 300 क्रॉस 1. ओके डन. नाउ ये ऑपरेशन अपना हो गया. नाउ व्हाट? सो दिस इज व्हाट वी हैव गॉट. नाउ व्हाट? सो डब्ल्यू टू नाउ बायस छोड़ो भी. सो डब्ल्यू टू What do we call this one? ये क्या था अपना? V Fox. So W2 V Fox is going to give me what? So this is again, this is V Fox नहीं है ना, ये कुछ और होगा यहां पे. So, इसकी डायमेंशंस बताओ एक बार. ये अपने है 10k क्रॉस 300 एंड दिस इज 300 क्रॉस 1. सो दिस इज फाइन. क्या चीज? नहीं, व्हाट एम आई राइट टू से दिस इज वी फॉक्स? वो जो 300 नंबर्स आए, यस. नाउ दिस मल्टीप्लाइड विद दिस, दिस इज गोइंग टू गिव मी 10. हाँ, सो दिस इज फाइन 10k क्रॉस 1. अब ऑल दीज नंबर्स विल नॉट बी जीरो, right? So there'll be something non-zero because W2 itself is non-zero as such, V Fox is non-zero as such. तो ये यहाँ पे आपके क्या हैं? Z1, Z2, Z3 all the way until Z10K. अब softmax कैसे लोगे? E to the power Z1 divided by and so on. Okay? So now, before we go into that now, what is the probability of context word given center word?
अभी देखो, सो इसमें अपने यहां पे जेड सिक्स के वो क्या था, क्विक के कोरेस्पॉन्डिंग था. व्हाट विल बी दिस नंबर, दिस नंबर अलोन, नॉट एवरीथिंग. नहीं, हाउ आर यू कंप्यूटिंग दैट? नहीं, इस मैट्रिक्स में देख के बताओ. देखो, दिस इज द होल मैट्रिक्स 10k क्रॉस 300 जो अपन ने कर दिया मल्टीप्लाई. ओके, इफ आई टॉक अबाउट जस्ट दिस वन नंबर इज कमिंग फ्रॉम, देखो इसमें कितनी रोज हैं, 10k, तो जो इसकी 6000 रो है उसको जब आप वी फॉक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो यू आर गेटिंग दिस. मेक सेंस? ओके, सो इसकी जो 6000 रो है वो क्या है, ये अपना ऑरेंज वाला वेक्टर. देखो एक बार, हूं मत करो, ये मैट्रिक्स की साइज क्या है, 10k क्रॉस 300, राइट. सो इस नंबर के, सो 10k क्रॉस 300 मींस 10k अपने पास रोज हैं. सो फर्स्ट रो इसके कोरेस्पॉन्डिंग है, उसमें कितने कॉलम्स हैं, कितने नंबर्स हैं, 300. इसके कोरेस्पॉन्डिंग 300, इसके कोरेस्पॉन्डिंग 300. ओके, सो कमिंग बैक टू दिस, तो ये Z6 के लिए है ना, Z6 के लिए व्हाट आर वी डूइंग, यू क्विक इज गेटिंग मल्टीप्लाइड विद व्हाट, वी फॉक्स. एंड यू क्विक, अगर अपन इसको एक वेक्टर ट्रीट कर रहे हैं तो इट्स अ कॉलम वेक्टर. व्हाट वी आर सपोज टू डू इज टेक अ ट्रांसपोज ऑफ इट. सो ये आपको क्या नंबर दे रहा है, ये वाला. नाउ व्हाट विल बी सॉफ्टमैक्स, सॉफ्टमैक्स क्या करेगा यहां पे, बेसिकली सिर्फ इस पार्ट के लिए ई चढ़ा दो इसको, नीचे क्या आ जाएगा, समेशन आई इक्वल टू 1 to 10k ई टू द पावर, कौन सा यहां पे अभी भी वही रहेगा, ये मेरे को देख के बताओ. इन दोनों में से एक क्वांटिटी जनरलाइज हो जाएगी और एक फिक्स रहेगी, कौन सी, फॉक्स, राइट. सो वी फॉक्स, राइट, बट यहां पे क्या हो जाएगा, यू डब्ल्यू. So let me make it W. So okay, W equal to 1. So EW, does this equation make sense to you? This is giving me probability of what? Probability of quick given fox, है ना. So probability of basically you quick given v fox. नहीं, इनफैक्ट टेक्नोलॉजी, सो ओके, सो नाउ वी हैव, राइट, सो पी ऑफ क्या था ये, U quick
गिवन वी फॉक्स. यस. डज दिस इक्वेशन मेक सेंस टू एवरीवन? ओके. एंड ये क्रूशियल इक्वेशन है वर्टुवेक की. सो अब आप ये ट्रेन करने वाले हो. सो अब देखो, जेड वंस आ गए सारे, सॉफ्ट मैक्स आपके पास डिस्ट्रीब्यूशन आ गया. अब लेट से द मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी वॉज नॉट फॉर क्विक बट फॉर सम अदर वर्ड. What will the training process take care of? So tell me those four lines. Until convergence, compute J. What is J here? What is J here? We don't know. So we are supposed to decide what is the J. Once you have J, you compute grad J, update W's. What are W's in this case? ये जो अपने पैरामीटर मैट्रिसेस हैं, and keep on doing it until convergence. What is convergence? कि your training curve, it plateaus out, you are basically not seeing any change in J, or in other words, gradients have all become zero. Okay? So, next class, what we are going to do is we are going to formalize our J. Okay, done for today's class.